बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अज मैं नुस्खा देंगा ज़ुकाम ते ज़ुकाम नज़ला ज़ुकाम जोड़ा कि मौसमी हिसाब किताब के मुताबिक अजकल मौसम चेंज हो रहा है, जिसकी वजह नाल लोगों को बहुत ज़्यादा ज़ुकाम लगा है। उस तो इलावा जोड़ा आसमान ते फोग चढ़ी उसकी वजह नाल मौसमी असरात की वजह नाल लोगों को बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम सिर दर्द ये चीज़ां रह रही ने। तो अज मैं उस ते नुस्खा देंगा। जुशांदा बनाना होएगा तो बड़ा आसान होएगा। वो तुसी बना लोगे तो इंशाअल्लाह तुहाडे घर दे विच ज़रूरत तमाम घर वाले वास्ते वो सहूलत बन जाएगी और दिओ इंशाअल्लाह किसी भी ज़ुकाम नहीं रहेगा। पतला ज़ुकाम जिहड़ा रकीक बह रहा है उस ज़ुकाम वास्ते बहुत ज़्यादा मुफीद है। नाल गला खराब खांसी उहदे वास्ते भी बहुत अच्छा है जुशांदा है। तो ये नोट कर लो, तुहानूं मैं जुशांदा दसन लगा वा, नोट कर लो। ये है जे मलट्ठी, ये लैनी 2 तोले। ये गले की सफाई वास्ते ते सांस की तंगी वास्ते। ये है तुखमे ख्यारीन लैनी है 2 तोले। इन सारिया चीज़ां जिहड़ियां मैं दस रहा 2-2 तोले ही लैनियां ने। तुखमे कासनी ये भी 2 तोले लैनी है। तुखमे कासनी 2 तोले लैके ये भी उन्हां च मिक्स कर लेनी है। उस तो बाद ये है खितमे खिबाजी ये आम जड़ी बूटी पाई जाती है ज़मीन ते। इस ये है बई दाना तुखमे बई दाना ये लैना जे 2 तोले। यानी सारिया चीज़ां 2-2 तोले लैनियां जे। ये चीज़ां लैके तुसीं इन्हां सारियां नूं 1.5 किलो पानी दे विच पा के ते हल्की आंच हल्की अग ते इन्हां नूं रख देना। रख के तुसीं इन्हां सारियां चीज़ां नूं हल्की अग ते पकन देना। जदों ये 1.5 किलो पानी जिहड़ा ये रह जाए 1 किलो तो ये तुसीं हसबे ज़रूरत चीनी पा लवो। अगर शुगर का खतरा है या शुगर है तो घर के शुगर है लोगों को शुगर है या जिस वास्ते तुसीं इस्तेमाल करना उन्हें शुगर है तो फिर बेशक ना पाओ, फिर चीनी ना पाओ। इस तरह ही तुसीं उन्हें इस्तेमाल करो। सुबह शाम खाली पेट 3 चमचे वड्डे चाय वाले ये तुसीं लवो। इंशाअल्लाह जे नज़ला ज़ुकाम ठीक हो जाएगा, गला ठीक हो जाएगा, गले की सफाई ठीक हो जाएगी, हल्की खांसी है तो वो भी ठीक हो जाएगी। इंशाअल्लाह बड़ा सुकून महसूस होएगा तुहानूं। तो ये ज़रूर बना के इस्तेमाल करो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम करेगा। तो बाकी रही गल मेरे मफाद की, तो मेरे मफाद वास्ते अगर तुसीं ये सोचो भी जुल्फकार नूं पता नहीं की मफाद है तो बेशक ना सबसक्राइब करो, कोई मसला नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं। मैं सिर्फ चाहना अल्लाह की रज़ा वास्ते अगर कोई एक बंदा भी इस्तेमाल कर ले, किसी एक नूं भी आराम आ गया तो मेरे वास्ते फ़ायदा है। तो मैं यही चीज़ चाह रहा, और कोई मसला नहीं। तो अल्लाह पाक दुआ मैं तुहाडे वास्ते दुआ गो, तुसीं मेरे वास्ते दुआ करो। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम करेगा। तो कमेंट में ज़रूर लिखते रहा करो जिस चीज़ की ज़रूरत हो, या फ़ोन कर लिया करो। मेरा नंबर नोट करना है तो लै लो नंबर 0346 44 67 577 0346 44 67 577। ये मेरा साथी नंबर है। बेशक फ़ोन कर लो या व्हाट्सअप च आ जाओ या कमेंट ते दे दो फलानी चीज़ का नुस्खा चाहिए। ये जो नुस्खा तुहानूं मैं दे रहा है भी मेरे दोस्तों ने कहा कि जी नुस्खा दो तो मैं तुहानूं दे रहा। तो इस तो बाद इंशाअल्लाह कल फिर नैक्सट मिलांगे। अब हुण इजाज़त दिओ। ठीक है जनाब, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।